वेलकम बैक टू माफिया 3 के एक बिल्कुल नए एपिसोड में। जैसे कि आप लोगों ने पिछले एपिसोड में देखा कि हमने टॉमी मार्कानो को कर दिया खलास। एक हाथ तो गया सैल मार्कानो का, उसका छोटा भाई था ये। एंड साउथ डाउन एरिया हमारा पूरा हो चुका है। आज हम एक नए डिस्ट्रिक्ट की तरफ बढ़ेंगे, नए राज खुलेंगे। तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलिए, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लेट्स गो। तो आज जिस डिस्ट्रिक्ट की तरफ हम बढ़ रहे हैं वो है बार्कले मिल्स। एंड डोनोवन के पास बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है। द डेड स्टे गॉन, डोनोवन waded through the muck to learn about the rackets in Barclay Mills. तो उसी से हम मिलने जा रहे हैं, ज़रूर अपने उसी वैन में खड़ा होगा ये, बच्चे उठाने वाले वैन में। भाई जंगल ही जंगल है इस एरिया में। काफ़ी फैक्ट्री वाला एरिया ये। तो चारों तरफ आप देख सकते हैं जंगल ही जंगल, मिल्स ही मिल्स होंगे। अरे फिर बस स्टॉप पे बुलाया इसने, बस स्टॉप पे बहुत बुलाते हैं। एंड आज हम हैं अपने फुल मेटल आउटफिट में। यस, हम एक नई जंग लड़ने जा रहे हैं सैल मार्कानो के अगेंस्ट। भाई वर्ल्ड वॉर 1 से निकल के आया अभी। चलो वेट ही कर ले, बुलेट्स भी है भाई मेरे टोपे में। बहुत टाइम लगाता है यार, कितना वेट कराता है तू। You ever heard of Enzo Conti? Think Sammy mentioned him a time or two? He's 61, old school mob. Been running Barclay Mills for decades. He started off extorting the railroad and moved on into industrial waste. All the heavy construction equipment and supplies for the casino, steel, concrete molds, that kind of thing, was all brought in via Enzo's trains. All that shit has to be worth millions. Enzo didn't just hand it over to any cat who walked in the door. Marcano's a felon, so he's got to have a partner, someone who's legit. If he does, that person's buried deep. I went through the paperwork, it's a goddamn maze. Which means we need to get Enzo to tell us who it is. According to my sources, Enzo's not a big fan of the casino. Thinks anyone who's not Sal Marcano's gonna end up getting fucked. So I might be able to use that to flip him. Probably have to squeeze him pretty hard, but it's worth a shot. He's still involved in the railroad and has to store all that industrial waste somewhere, so I'd start there. Once I take his district from him, I'll give him a call from the motel, offer him an out. And if that fails, you could always give him a Hanoi hangman. Enzo Conti यहाँ पे। तो Enzo Conti यहाँ का चला रहा है डिस्ट्रिक्ट। तो उसके रेल रोड्स के वजह से, उसके इंडस्ट्रियल वेस्ट से वो सारा कैसीनो बिल्ड हो रहा है। इंफ्रास्ट्रक्चर यहीं से जा रहा है सब कुछ, सीमेंट, स्टील व्हील जो कह लो सब यहाँ से जा रहा है। तो इस बंदे के पास माल होगा बड़ा, लेकिन वो मार्कानो पे इतना भरोसा नहीं करता। उसको हम फ्लिप कर सकते हैं अपने साइड में, कोशिश करेंगे जैसे जैसे बढ़ते हैं। तो दो रैकेट्स खुल गए यहाँ पे, गन्स एंड गार्बेज। वाओ, सारा वेस्ट एंड सारा गन्स, क्या बात है। तो हम जा रहे गन्स के पीछे सबसे पहले। तो सबसे पहले जाके हमें बात करनी है। कहाँ गई? ओ भाई गाड़ी के नीचे ही है वो। ऊप्स। किसी की बीवी मर गई यहाँ पे रोड के बीच में। आई एम सो सॉरी मैन, मैं तो बस कोनी डेमार्को को मिलने आया था। ओफो, मैं लाश ले जा रहा हूँ यहाँ से वहाँ, किसी को कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। पिज़्ज़ा टाइम। ओ गिर गई। ओके लोग यहाँ पे बहुत ही तोड़ू लोग लग रहे हैं मुझे, यहाँ पे तोड़ डालेंगे मुझे। कोनी डेमार्को, चल भाई क्या इन्फॉर्मेशन है तेरे पास? गन्स का रैकेट है यहाँ पे। Look who it is. Good to see you up and breathing, Connie. Fuck, man. He got kind of crazy when you was taking over the warehouse in River Road, but I got out all right. Heard you know something about the Barclay train yard. Yep. This is more independent, like, between the two of us. That friend of yours in the nice tan suit figured you need eyes and ears on Pete Santini's shipping operation. What's Santini up to? He's a protection man here in Barclay. You want to see whatever you put on a train end up where it's supposed to be? You gotta pay Pete's people. Sounds kind of small time for one of Marcano's outfits. Give the man a prize. Ever wonder why this city's got so many guns? Marcano and Enzo got Santini running them. You bust up them deals and you put the hurt on Pete's business. All right. I'll see about getting my hands on that map. Be seeing you. You know the drill. Lean on Santini's people, see what they got to say. तो रिवर रो के टाइम पे हम इस बंदे से मिल चुके हैं, कॉनी से। एंड
इसने हमें बताएगा पीट सैंटिनी यहाँ पे ये गन्स का रैकेट चला रहा है। भाई सब जगह पिज्जा ही पिज्जा क्यों है? एंड मैं खा भी नहीं सकता ये पिज्जा, क्या बकवास है। पीट सैंटिनी, तो देखते क्या क्या रैकेट चलाया है इसने। यहाँ पे दो तीन मिशन खुल गए। स्टील सैंटिनीज गन मैप, गन मैप मिल जाए तो मुझे पता चल जाएगा शिपमेंट कहाँ से आ रही, कहाँ इन्हें स्टोर कर रखा है। इंटरोगेट ट्रेन रॉबर्स, भाई ट्रेन लूट रहे ये लोग। दो दो रॉबर्स के लोकेशन आ गए हैं। तो सबसे पहले हम जा रहे हैं स्टील सैंटिनीज गन मैप। एक बार ये मैप हमारे हाथ लग जाए ना सब पता चल जाएगा हमें। इतना लंबा रास्ता क्यों लूँ मैं, शॉर्टकट ही मारूंगा यहाँ पहाड़ी से डाइव। अबे झाड़ी है या पत्थर? डोंट टेल मी यार, क्या बकवास है यार, झाड़ियाँ पत्थरों की बना रखी इन लोगों ने। मर जा। उस जमाने में हम वॉर के टाइम यहाँ से वहाँ पैदल ही भाग भाग के जाते थे, आज वही होने वाला है। आज मैं ट्रक पे निकला हूँ, एक लंबे ट्रक पे सैंटिनी की तरफ। भाई इतना बड़ा टनल, क्या बात है, कोई तो कार आ ही रही होगी। यस यस, कहाँ जा रहे छुट्टियों पे? छुट्टियाँ ख़त्म बेटा तुम्हारी। तुम्हारा सामान भी हम ले जा रहे हैं, काम आएगा हमारे ट्रैक पे। भाई इसके कपड़े अपड़े सब ले लिए हमने, बेचारी वहीं पे छूट गई है, कहाँ छुट्टियाँ मनाने जा रही थी। शॉर्टकट के चक्कर में लॉन्ग कट पड़ गया बेटा। आई थिंक यहाँ रेल रोड्स में ये लोग, ओहो ट्रेन स्टेशन टाइप बना रखा है इनने पूरा। हेलो हेलो, हाँ गन्स लेके आया हूँ मैं, गन्स, डरो मत तुम्हारे लोग हैं। लगता नहीं ये लोग मेरा वेलकम करेंगे इतना अच्छा। भाई आई होप यहाँ आर्मी का आर्मर एंड ये हेलमेट थोड़ा काम आया आज मुझे इनसे बचाने में। सामने एक बंदा दिख रहा है मुझे, गन मैप अंदर ही कहीं पड़ा हुआ है, सेंट्री है वो भी। बूम, क्या शॉट मारा है, तड़प गया बेचारा। ट्रेसपासिंग, अंदर दो बंदे और हैं, कूल कूल। सेंट्री तो डाउन है ना, एक क्या बहुत होंगे अंदर लोग यार। वन टू हेडशॉट, डबल हेडशॉट। आ रहे लोग। तो 30,000, ऑलमोस्ट 30,000 का मुझे डैमेज करना है, और कैश तो मैंने उठा लिए। फैक्ट्री तो बहुत ही बड़ी है यार, अंदर ट्रेन ही ट्रेन की चीजें पड़ी हुई हैं। बैंग, स्टे डाउन, दिखा भी नहीं, अचानक से आ गया। आई एम रीलोडिंग। चिल्ला ले बेटा, चिल्ला ले जितना चिल्ला सकते चिल्ला। व्हाट अ शॉट भाई, बिना छुपे एक दूसरे के मुंह के सामने धड़ाधड़ गोलियां। क्या क्या पड़ा है, सब उठा ले भाई, सब उठा ले। एक से बढ़कर एक गन्स पड़ी हुई है यहाँ पे, मशीन गन्स, सामान ही सामान है इसका। आई थिंक एम्यूनेशन टाइप कुछ है। ओ भाई रॉकेट लॉन्चर्स लग रहे हैं ये सब, रॉकेट्स ही रॉकेट्स इसने बना के रखे हुए हैं। कैसे ही एमओ बेच रहे हैं लोग। आ रहे, I got to reload. Wow. ले बेटा यूजी खा मेरी यूजी। भाई मेरी वाट लगा दी इनने दूर से। बूम बूम शाकलाका, है कहाँ पे, चुप चुप के मार रहे मुझे गोलियां। निकल निकल, हेडशॉट लग गया बेटा, हेडशॉट। राइफल लो, ये है कहाँ पे मैप, मुझे उठा। अच्छा ये तो रहा, ऑप्शन क्यों नहीं आ रहा उठाने का मैप। यस, मिलिट्री ग्रेड वेपन्स डील, बस्ट अप सैंटिनीज वेपन्स डील। तो कहीं पे डील होने वाली इनकी बहुत बड़ी, वेपन्स का एक्सचेंज होने वाला है। पूरी ट्रेन शायद वेपन्स भर भर के लाएंगे ये लोग। सही से डैमेज कर दूँ एक बार मैं इस एरिया को। सेंट्री इसके छुपे पड़े हैं यहाँ से वहाँ। बूम, ओ पीछे से आया कोई, पीछे से आया।
रास्ते है किस तरफ समझ ही नहीं आता कभी कभार मैप में। सेंट्री अलर्टेड, होली शिट, कहाँ है सेंट्री? ऊपर है सब लोग, अरे बाबा ऊपर बैठे रहे। वेस्ट तो मिल गया मुझे, पिज़्ज़ास। लगता है इस एरिया में सब पिज़्ज़ा ही खाते बैठे। वाह क्या मिस है, और एक गोली लगी लास्ट की गोली, वो मर गया। लड़ी रीइंफोर्समेंट, लो फिर आग लगा दी, आग लगा दी। ये लोग गोलियों को डॉज कमाल का करते हैं, कुछ भी कहो गोलियां डॉज कर जाते हैं। आग, आग लगा दी पिछवाड़े पे, मरा मर। उफ, पीछे से भी लोग आ रहे हैं। बेटा क्या थ्रो था इसका, अबे गेट ने बचा लिया इसको। लग गई आग, लग गई। बूम हेडशॉट, ये भी गया, ये भी गया। भाग बेटा, चारों तरफ से घेर लिए इनके रीइंफोर्समेंट ने। कहाँ मैं तबाही करने आया था, ये तो मेरी तबाही कर रहे हैं। ऐसा घूम के मारूंगा इसको, पता ही नहीं चलेगा मैं आया कहाँ से। देख देख उस तरफ भाग रहा है, अबे इधर हूँ मैं। घुमा के दिया इसको तो, घुमा के। आई थिंक काफ़ी कुछ इनके ऊपर वाले फ्लोर पे पड़ा हुआ है। डैम, यू गॉट टू गेट योर्स। Boom. Dead and down. More cash. भाई जितना डैमेज निकाल सकते हो ना सही से निकाल लो, चूस लो यहाँ पे। ऊपर देखो क्या क्या माल है, माल तो जरूर होगा इस जगह पे। ऑफिस देख लो इतना बढ़िया बना रखा है, पोस्टर भी लगा रखे है। सब ले लो, सब ले लो, कैश मेरे यहाँ रखोगे। मोर कैश, मोर कैश। ये क्या टेप रिकॉर्डर कहते हैं, बंद करो टेप रिकॉर्डर। ओहो तो बायू में जाके दो मिशंस खुले जहाँ पे इनका वेपन्स डील हो रहा है। एक तो यहाँ पे मिलिट्री ग्रेड वेपन्स डील हो रहा है, एंड एक इस कोने में जाके हाई ग्रेड एक्सप्लोसिव डील। तो ट्राई करते हैं डील्स को रोकने की। जितने भी ड्रग डील्स होते हैं या ये गन डील्स होते हैं ना, सब कुछ इस बायू के एरिया में होते हैं, इस गांव वाले सुनसान से एरिया पे किसी जंगल के पीछे। ओ भाई ये तो रेल ट्रैक्स में ही है, सबके सब वहीं वेट कर रहे हैं। बहुत बड़ी डील है, सारा वेपन जितना भी सैल मार्कानो के पास जाता है या फिर एंजो कॉन्टी के पास जाता है, ये बंदा सब सप्लाई करता है। एंड इसको रोकना बहुत ही ज़रूरी है अगर हमें उधर तक पहुँचना है। भाई गोलियाँ तो पहले से चल रही है इधर, काफ़ी लोग दिख रहे हैं मुझे, दो लोग तो दिखे हैं। ओह यहाँ पे प्रैक्टिस चल रही है, गन प्रैक्टिस। यहाँ देखो अंदर, सब मरने वाले, किसी को कुछ खबर नहीं। अटैक, बूम, कुछ तो फटा वहाँ पे। ओह दो लोग और मरे। ओ भाई लाइन से ये लोग, आई होप नॉर्मल वर्कर लोग हैं ये लोग, भाग रहे यहाँ से वहाँ। एक और बड़ा डैमेज, फट गया भाई बम, फट गया इधर। काफ़ी और यहाँ पे सामान पड़ा हुआ है इनके गन्स का, भाई रॉकेट, रॉकेट तक बेच रहे हैं वो लोग। लॉन्चर भी है क्या इसके पास, हमें भी दिला दो। बूम, बहुत कर ली तुमने टारगेट प्रैक्टिस, आग लगा दूंगा मैं पूरी जगह पे। बूम, ओ शिट ग्रेनेड फेंका, किसने ग्रेनेड फेंका, बचा मैं। इस साले ग्रेनेड लेके आ रहा हूँ मेरे पास, ले फिर। बैंग, हेडशॉट, डाई मैन डाई। अरे गोलियां खत्म मेरी, जस्ट लाइक द गुड ओल्ड डेज। ओ शिट अंदर से आ रहा है एक बंदा, अंदर से आ रहा है। जैसे ही बाहर आया मरा, पूरा स्टैश पड़ा है यहाँ तो, गड्डी गड्डी।
कहाँ छुपा है, कहाँ छुपा है? यहीं पर इसके पीछे छुपेगा। भाई दूर रहो, फटेगा ये बड़ी तेज। बूम, डैमेज कंप्लीट, पूरा इनका ये टारगेट प्रैक्टिस भी है मेरे लिए। चल बेटा, एक से बढ़कर एक गन है मेरे पास, छेद दिया इस बंदे को। ये हवा में कैसे उड़ रहा है डब्बा? बूम, कोई बढ़िया सी गन हमें भी दिला दो, ग्रेनेड से पड़े हुए यहाँ पे। ओ भाई भाई, अब इतनी दूर आए हैं हम लोग बायू के एरिया में, तो सारी डील्स रोक के देंगे। एक एक्सप्लोसिव डील भी चल रही है इनकी यहीं पे। अरे बिल्कुल बाहर पहुंच गया मैं उसको। एक गड्ढा गाड़ी वाला कहाँ से आया? उन्हीं के कार के पीछे छुप के इन्हीं की मौत आएगी बेटा। फुल आर्मी वाली ड्रेस में हूँ मैं आज, फुल एक्शन के मूड से आया हूँ। यहाँ पे भी ग्रंट प्रैक्टिस चल रही है इनकी। ये तो मरा, ब्रूटल किल थ्रू द छाती, घसीट लिया गया इसको। ओके, एक सेंट्री है वहाँ पे, बट जितने लोग यहाँ पे प्रैक्टिस कर रहे हैं वो लोग सिर्फ प्रैक्टिस करने ही आए हैं, वो गुंडे नहीं है हमारे। सीटी सुनी, सीटी सुनी, आजा फिर, क्या सोच रहे इतना? आ गया बेटा, आ गया, यहीं पे मौत होगी तेरी। एक्सप्लोसिव डील करोगे यहाँ पे, ये ले फिर। डैमेज हम पूरा कर चुके हैं वैसे, सीधा जाके कोनी से भी मिल सकते हैं। अब कोनी के पास सारी इन्फॉर्मेशन आ गई होगी। पेंजीनी हेडशॉट कमिंग इन, बूम, वाह, दे दिया मैंने, अपने आप को ही दिया है मैंने सही से। जल्दी जल्दी शूट, ओप्स, ग्रेनेड ग्रेनेड ग्रेनेड, यस, ये बस अब भी खत्म बेटा। जितना एक्सप्लोसिव डैमेज करना था वो हो गया किसी तरह, शायद उसने खुद ही फोड़ दिया अपने एक्सप्लोसिव। बैंग डाउन, भाई ऊपर से बड़ी मोटी मोटी मशीन गन से फायर कर रहा है वो बंदा। ले फिर मजे कर, चल जा। ओहो, व्हाट अ ब्लास्ट, आग लगते हुए निकली। चल बेटा आगे चल, कहाँ छुपा है, कहाँ छुपा है? अबे अभी तो वहाँ था, यहाँ पहुँच गया। ले फिर, बूम, लगी आग, बच गया शायद। ओए भागा, व्हाट अ शॉट, स्टे डाउन बिच, स्टे डाउन, बूम, आग लगा डाली, आग लगा डाली, सब फोड़ डालो यहाँ का। बूम, एक भी एक्सप्लोसिव बचना नहीं चाहिए। तो टाइम आ गया है सैंटिनी के गन का रैकेट बंद कराने का। कोनी के पास इन्फॉर्मेशन आ चुकी है, शायद सैंटिनी खुद ही वापस बाहर निकल के आया जब उसका बिजनेस इतना डैमेज हुआ है, तो आना ही पड़ेगा भाई उसको अपने फील्ड पे। इतना नुकसान कैसे हो रहा है मेरे बिजनेस में, वो भी गन्स के बिजनेस में, बहुत ही खतरनाक बिजनेस है। कोनी, कुछ अच्छी खबर सुना दे। God damn, you make an impression, boy. Didn't mean no offense by that. Listen, it's not setting well with Santini that people think they don't have to pay for protection. And it sounds like no one trusts him to deliver on gun deals like usual. Imagine that's got him pretty pissed off. Got him, Enzo, and Marcano looking weak. Going over to the train yard. Santini's there now trying to figure out what the hell he's gonna do. Been fun, Connie. Keep it tucked up out there. If you don't get to Santini, Marcano will. Might as well put the poor bastard out of his misery. Okay. तो सैंटिनी के पीछे obviously अब Marcano पड़ेगा, उसने business में loss. कोई guns नहीं लेना चाहता अब उसके वहाँ से. तो वो बड़ा परेशान हो गया अचानक से कि अब मैं guns बेचूँ तो कैसे बेचूँ. तो वो ये plan decide करने के लिए खुद ही train station पे आ गया, train yard पे. And हम उसकी वाट लगाने वहीं पे जा रहे हैं, वहीं पे देंगे इसको, सही से देंगे शॉर्टकट। ओ बेटा, ओ बेटा, ओ बेटा, नो, वो बच गया, वी सर्वाइव्ड। कार सर्वाइव करे या ना करे, लिंकन जरूर सर्वाइव करेगा।
ओ भाई हेल्थ की वाट लग गई भाई इतने ऊपर से कूद के। ओए गाड़ी की तो वैसे ही वाट लगनी है। सब उखड़ चुका है बम्पर से लेके डम्पर तक। कन्फ्रंट पीट सैंटिनी। अच्छा उसी बिल्डिंग के अंदर है ये मैडम यहाँ ऊपर क्या कर रही है? आत्महत्या? ओ शिट सामने ही आज सिक्योरिटी लगा रखी है उसने। पिछली बार आके बहुत तहलका मचाया हमने इसके यहाँ पे। अब तो इसने सिक्योरिटी और बढ़ा ली है। इस बार मैं पीछे से जाने वाला हूँ। ट्रेसपासिंग गन्स। ओ ये सीढ़ियाँ आधी क्यों हैं? चढ़ूँगा कैसे मैं ऊपर? अंदर देखो लोग ही लोग भरे पड़े हुए हैं। पीट कहीं ऊपर अपने ऑफिस में बैठा हुआ है जहाँ से हमने कैश चुराया था। मैं पीछे के रास्ते से आऊँगा सबको गोली मार जाऊँगा। दिख रहा है भाई उसका ऑफिस यहीं से दिख रहा है। तीन लोग अंदर बैठे हुए हैं एंड आई थिंक ये बहुत सही टाइम है अपना हिट स्क्वाड बुलाने के लिए। एंट्री भी दे रखी है यहाँ से। लेट्स गो हिट स्क्वाड अटैक करना है भाई इन पे। ओ भाई आगे हिट स्क्वाड तो फटाफट निकल जाती है। कहाँ घूम के आ रहे हैं लेकिन कहीं से भी आए आए तो सही। ओ यस मेरे पास स्नाइपर राइफल भी है। ओ भाई पीट मेरे नज़रों के सामने लग जा हेड शॉट। आई होप बूम हेड शॉट। पीट इज डाउन हेड शॉट। एक और बूम। तीन लोग गए उसके मेन बॉडीगार्ड गए। ये साला कहाँ भाग रहा है? बैकअप बुलाने भाग रहा है। टप लगी नहीं लगी उसको? अब लग गई। आई होप उसने बैकअप नहीं बुलाया। लेकिन नीचे देख सकते हैं आप गोलियां धनाधन चल रही है। अपने हिट स्क्वाड वाले मारे जा रहे हैं। वीटो का कुछ तो फायदा है। बूम बूम डाउन प्लीज डाउन। भाई हमारा हिट स्क्वाड का एक बंदा बचा हुआ है। लोग अब बैकअप बुलाए जा रहे हैं। जिसकी वाट लगानी थी वो तो वहीं पे गिरा पड़ा हुआ है। गोली लग चुकी है। बूम हेड शॉट। शिट यार बहुत लोग हैं इधर तो बहुत ज़्यादा। बूम पेट में इसके तो हड़बड़ी मच गई है। इधर से उधर लोग भाग रहे हैं। कहाँ जाए कहाँ नहीं जाए। खड़े तो काफ़ी लोग हैं। फेंकूँ क्या इसके ऊपर यहीं से? आई डोंट थिंक सो वहाँ तक पहुँचेगा ये। चलो बैंग शोल्डर शॉट। बैंग एक और गया। साला कहाँ से चली है? आ जा बेटा। बैंग स्नाइपर शॉट्स लगा लगा के। आर्मी में भी ये ऐसे ही मारा करता था। वियतनाम वॉर में इसने लोगों को मारा। इसने स्नाइप किया दूर दूर से। एक सेंट्री दिखा मुझे यहाँ पे छुपा हुआ। ओ शिट ओके स्नाइपर राइफल ख़त्म। मेरी बुलेट्स ख़त्म। कुछ भी नहीं है मेरे पास। एक छोटी सी गन तक नहीं है मेरे पास। ओके शॉट गन पड़ी है यहाँ पे। ग्रेट शॉट गन उठा ली मैंने। अंदर दो लोग और है। भाग लो बेटा भाग लो। तुम्हारे बॉस तो डाउन हो चुके हैं। पीछे ही खड़ा है यहाँ पे। आना आना बाहर आ। नहीं आएगा तो ले आग का गोला था। अबे तब भी नहीं मरा। भाग गया बड़े फटाफट। गन्स भी हवे में उड़ रही है अब तो। बैंग ब्लड लॉस से तो नहीं मरा पीट है? काले सैंटिनी तेरा धंधा बंद अब। चल हट पीट। पीट सैंटिनी डाउन। गन रैकेट सिक्योर्ड। अब बात आती है कि किसको असाइन किया जाए ये रैकेट। तो काफ़ी कुछ मैंने इन दोनों को असाइन कर दिया है। कैसेंड्रा को कुछ नहीं किया हमें। इससे हमारे लिए एक मशीन गन अनलॉक हो जाएगी। ड्यूच M11B एंड स्विच बोर्ड ऑपरेटर क्लिक्स विल बी अवेलेबल टू शट डाउन फोन्स फॉर अ शॉर्ट। अरे फ़ोन शट डाउन करके मैं क्या करूँगा? स्टैमिना रिकवरी बूस्ट एंड स्कोप्ड रिवॉल्वर। लेकिन हम कैसेंड्रा को देने वाले ये पूरा डिस्ट्रिक्ट दे दो।
फोन लगाओ कैसेंड्रा को, बहुत रो रही है यार, बहुत रो रही है डिस्ट्रिक्ट के लिए. Send whoever you can to Barclay Mills. I ain't letting this place go. Yes, of course. But remember me when opportunity knocks again. हाँ हाँ, तुझे याद ही रखेंगे, अपने सपनों में रखेंगे तुझे. सबको अपने अपने हिट स्क्वाड भेजने चाहिए आगे भाई, बायू से निकल के सीधा लूटने इस एरिया को. आ जाओ भाई, आ जाओ. After I was discharged, I wandered around for a couple, 3 months. Did some odd jobs. I got arrested once or twice for fighting. But I was kind of new. I was going into seminary. It just took a little while for it to sink in, I suppose. Once I was done with seminary, Bishop Jenkins sent me to St. Michelle's Home for Colored Boys. That orphanage was a pile of shit from the day I got there till the day I left. But I loved it. I loved helping those boys. समझ गए फादर, तू बहुत ही अच्छा आदमी था. गन रैकेट सिक्योर्ड हो चुका है, कैसेंड्रा के नाम हो चुका है, हमें स्विच बोर्ड ऑपरेटर मिल चुका है. ओके, फ़ोन ऑफ करने के लिए, फ़ोन ऑफ करने के लिए भी एक मार्कर यूज़ करना पड़ेगा. बताओ भाई, फ़ोन कनेक्शन बाहर से काट दे, मेन तार काट दे लोगों की. थैंक यू सो मच दोस्तों, ये था आज का एपिसोड. आई होप आप लोगों को इस सीरीज़ में मज़ा आ रहा है. प्लीज़ मोर माफिया 3 के लिए फटाफट लाइक करें, शेयर करें इस वीडियो को, सब्सक्राइब करें, एंड मुझे कमेंट्स में बताइए आपका फेवरेट मोमेंट आज के दिन में. तब तक के लिए बाय बाय.